फाइनली गाइस एक दीदी का मैसेज आया कि शमशान घाट में जाके वीडियो बनाओ, तो इसलिए हम जा रहे हैं शमशान घाट में वीडियो बनाने के लिए। अगर आपको भी कुछ करवाना हो तो कमेंट करना ना भूलेगा। तो आ जाओ, चलो पहले तो एक जर्सी के हाथ लगवाऊंगा आज गए आए कोई भी जय बजरंग बली। सही में वो करके वो कर जय या ट्राई कर दे। अच्छा आप देख सकते हो हम शमशान घाट में आए हैं वीडियो शूट करने के लिए, ओरल वीडियो। तो आप देख सकते हो, इधर को भी देख सकते हो आप, देख सकते हो आप, ये वो चद्दर रही। चला जय बजरंग बस पाँव में दर्द बढ़िया ले फोटो बढ़िया। अरे बहुत ठीक है, काय कर। तो फाइनली गाइस अब जा रहे हैं हम इसके अंदर। आओ आओ चल रहे हैं, चलो खोल खोल सामने पूरी अपनी भी गया। अरे गेट कौन खोलेगा? खुला वो कौन नीचे हो रहा? खुला वो कौन है? भैया डर तो लग रहा है हमको, पर हम क्या करें, हमने चैलेंज लिया है इधर जाने का। नीचे अरे यार अरे मत नीचे निकल जाओ। अरे ऊपर है यार, फंस के जा। तू कौन चल रहे हो? चल रहे हैं, नीचे निकल। कैमरामैन घुस अंदर। अरे यार अब अकेला। अरे कैमरामैन घुस अंदर। क्यों डर रहे हैं यार? जय बोले। चलो करो, आ जाओ, चलो चलो बता तो जा, मैं करूँगा का पेन बराता चलो। अरे नहीं मेरी तो ले बढ़िया तरीका से मेरी ले देख सकते हो आप इधर। तो फाइनली गाइस हम पहुंच चुके हैं। ये हमारे बुजुर्गों की वो है, यहाँ पे हमारा पूरा खानदान आया है, बहुत लोग आए हैं। तो देख सकते हो भाई साहब, और हमने अब ये भी चैलेंज पूरा कर लिया है। देख सकते हो भाई, हम जा रहे हैं अब। तो आप और ज़्यादा कमेंट करोगे तो पूरी शॉट देंगे। अब की बार आप कमेंट करोगे तो हम अब की बार शमशान में 1 घंटा रुकेंगे। तो देख सकते हो गाइस, हम जा रहे हैं फाइनली गाइस, देख सकते हो आप। फाइनली 1K सब्सक्राइब होने के बाद 1 घंटा यहाँ पे रुक के बताएंगे आपको। जल्दी से जल्दी 1K सब्सक्राइब कराओ। तो गाइस आप वीडियो को लाइक करें एंड कमेंट करें एंड शेयर करें और सब्सक्राइब करना ज़रूर नहीं भूलें।